بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم كما أخرجه البخاري ومسلم عن سهل رضي الله عنه: إن في الجنة بابا يقال له الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة، لا يدخل منه أحد غيرهم، يقال أين الصائمون؟ فيقومون: لا يدخل منه أحد غيرهم، فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حضرات سامعین کرام، شعبان کا مہینہ اختتام پذیر ہے اور چند ہی دنوں کے بعد انشاءاللہ ہم اسلامی کیلنڈر کے ایک عظیم الشان مہینے یعنی رمضان المبارک کا استقبال کرنے والے ہیں. رمضان کا مہینہ جس کو سید الشہور کہا جاتا ہے، کہ یہ مہینوں کا، سال کے تمام مہینوں کا سردار ہے، اور اسی طرح بعض علماء نے رمضان کی فضیلت کو ایک تشبیہ کے ذریعے سمجھایا کہ رمضان کے مہینے کو سال کے 11 مہینوں پر اس طرح فضیلت اور فوقیت حاصل ہے جس طرح حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنے 11 بھائیوں پر فضیلت اور خصوصیت حاصل تھی. بہر کیف، رمضان کا مہینہ یہ ایک عظیم الشان مہینہ ہے، اور اللہ رب العزت کے یہاں اس مہینے کا بڑا اہتمام ہے. اس مہینے کے لیے نہ صرف یہ کہ بندوں کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ رمضان کے آنے سے پہلے ذہنی طور پر، جسمانی طور پر، ہر اعتبار سے رمضان کے لیے تیار ہو جاؤ، بلکہ اگر ہم دیکھیں تو اس مہینے کی عظمت شان کی وجہ سے پوری کائنات کے نظام میں ایک غیر معمولی تبدیلی لائی جاتی ہے. جیسا کہ میں نے پچھلے ہفتے بخاری شریف کی ایک حدیث آپ حضرات کے سامنے پڑھی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ماہ رمضان آتا ہے تو جنتوں کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جنت کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، ایک دروازہ بھی ایسا باقی نہیں رہتا جو بند ہو. اسی طرح جہنم کے سارے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، ایک دروازہ بھی جہنم کا ایسا باقی نہیں رہتا جو کھلا ہوا. یہ سب تو عالم بالا میں ہوتا ہے، اور جہاں تک تعلق دنیا کا ہے
जितने भी सर्कस शयातीन और जिन्नात हैं उनकी पकड़ धकड़ होती है, उनकी गिरफ्तारियां होती हैं और तमाम सर्कस शयातीन को मुकय्यद कर दिया जाता है। तो ये सारा कायनात का निजाम जो बदल रहा है और कायनात के निजाम में गैर मामूली तब्दीली लाई जा रही है, ये सब इस अजीम उशान महीने के लिए खुसूसी एक प्रोटोकॉल है। रमजान क्या है? ये अल्लाह ताला का भेजा हुआ एक मेहमान है। अल्लाह ताला रमजान को हमारे पास भेजते हैं हर साल एक मरतबा, और बंदों से ये मुतालबा है अल्लाह ताला का कि मैंने जो ये मेहमान भेजा है तुम लोग इसका इकराम करो, इसका एहतराम करो, इसकी कदरदानी करो। अब हम देखें कि दुनिया के किसी मुल्क का कोई बादशाह अगर किसी आम आदमी के घर में अपना कोई खुसूसी मेहमान भेजे और उस आदमी से ये कह दे देखो ये मेरा बहुत खुसूसी मेहमान है, ये चंद दिन तुम्हारे घर में तुम्हारे पास क़याम करेगा, तुम्हें जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके इसका इकराम करना है, एहतराम करना है, इसकी कदर करनी है। तो अब देखिए कि ये बंदा उस मेहमान के इकराम और उसके कदरदानी के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा देगा। बस न चले तो जितने दिन उस मेहमान को उसके घर में क्याम करना है वो अपने ऑफिस की से छुट्टी ले लेगा ताकि 24 घंटा इस मेहमान का ख्याल रखे, इस मेहमान को किसी किस्म की कोई परेशानी ना हो, इसकी कोई नाकदरी ना हो जाए। क्यों इतना एहतमाम किया जा रहा है? क्योंकि इस मेहमान को भेजा है बादशाह वक्त ने। अगर मेहमान का सही माना में हमने इकराम कर लिया तो इससे बादशाह खुश होगा, और बादशाह अगर खुश हो गया तो न जाने हमारे कितने काम बन जाएंगे। बल्कि वो ये समझता है कि हमारा तो बेड़ा पार हो जाएगा। और अगर इस मेहमान की नाकदरी हो गई, इसकी बेइकरामी हो गई, इसकी कोई हक तलफी हो गई तो बादशाह हमारा हमसे नाराज हो जाएगा, और अगर बादशाह वक्त नाराज हो जाए तो न जाने हमारे ऊपर कितनी परेशानियां और कितनी मुसीबतें आ जाए। तो दुनिया का एक अदना सा बादशाह अगर किसी मेहमान को भेजता है तो हम उसको कितना खुसूसी प्रोटोकॉल देते हैं, कितनी अहमियत देते हैं, सिर्फ इस वजह से कि बादशाह अगर खुश हो जाएगा तो हमारे काम बन जाएंगे, बादशाह नाराज हो जाएगा तो हमारे काम बिगड़ जाएंगे। अब सोचिए अगर कोई मेहमान ऐसा हो कि जिसको भेजने वाला रब्बुल आलमीन हो, सारी कायनात का और तमाम जहानों का पैदा करने वाला हो, जो इन्नहु अला कुल्ली शयइन कदीर, हर चीज पर कादिर हो, यहां तक कि जिसके हाथ में, जिसकी कुदरत में मौत और हयात हो, जिसकी मशीयत के बगैर पूरी कायनात के अंदर एक पत्ता भी दरख्त का हिलता ना हो, वो अगर कोई मेहमान भेजे और हमें उसकी कदरदानी का हुक्म दे तो हमें उस मेहमान की कितनी कदर करनी चाहिए, उसका कितना इकराम और एहतराम करना चाहिए। माह रमजान की एक खुसूसियत यह है कि इसमें आमाल की वैल्यू को बढ़ा दिया जाता है, आमाल की, नेक आमाल की कीमत में इजाफा कर दिया जाता है। और जो भी कोई मुबारक औकात होते हैं, फजीलत वाले औकात होते हैं, तो उनमें आमाल की कीमत बढ़ जाती है, आमाल का अजर व सवाब बढ़ जाता है। चुनाचे एक रिवायत में आता है कि रमजान के महीने में एक नफिल का सवाब
फर्ज के बराबर कर दिया जाता है और एक फर्ज का सवाब 70 फर्जों के बराबर कर दिया जाता है। ये कोई मामूली ऑफर नहीं है, बहुत बड़ी ऑफर है। हम इसका अंदाजा भी नहीं कर सकते क्योंकि एक नफिल और फर्ज के दरमियान जो फर्क है ये जमीन आसमान का फर्क है। सैकड़ों नफिल नमाजें दो रकात फजर की फर्ज नमाज की बराबरी नहीं कर सकती। सैकड़ों नफिल रोजे रमजान के एक फर्ज रोजे का मुकाबला नहीं कर सकते। तो इतनी बड़ी ऑफर अल्लाह ताला इस माह मुबारक में देते हैं और आमाल की कीमत में गैर मामूली इजाफा फरमाते हैं। और एक रात तो ऐसी है इसमें शबे कदर की कि जिसके बारे में तो है कि 1000 महीनों से बेहतर है। लैलतुल क़द्री खैरुम मिन अल्फ शहर, 1000 महीनों से बेहतर है। लिहाजा अगर शबे कदर में किसी ने अल्लाह की इबादत कर ली तो 1000 महीनों की इबादत का जो सवाब है उससे ज्यादा अजर सवाब उसको मिलेगा। लेकिन इस महीने की इन तमाम फजीलतों और अजमत शान और इसी तरह अजर सवाब में होश रुबा इजाफे के बावजूद हम लोग जो रमजान को गुजारते हैं वो बिल्कुल मामूली तरीके से गुजारते हैं। रमजान हम किस तरह गुजारते हैं? थोड़ा सा खाने पीने के औकात में तब्दीली ले आते हैं जिससे रोजा हो जाता है। इशा की नमाज में थोड़ा सा वक्त ज्यादा निकाल लेते हैं कि तरावी हो जाती है और अल्लाह ताला की तौफीक से चंद साथ और थोड़ी बहुत देर हम कुरान की तिलावत कर लेते हैं। इस तरह रमजान हमारा शुरू होता है, पहला अशरा खत्म होता है, पता ही नहीं चलता कब खत्म हो गया, दूसरा अशरा खत्म होता है और कुछ ही दिनों में ईद का चांद नजर आ जाता है और रमजान हमारा खत्म हो गया। हालांकि ये माह मुबारक इतना कीमती है कि इसमें एक एक लम्हा वसूल करने की जरूरत है। असल में होता क्या है, इंसान जो है उस फायदे में दिलचस्पी ज्यादा लेता है जो नकद हो और जिस काम का फायदा नकद न हो बल्कि बाद में हासिल होने वाला हो इंसान उसमें दिलचस्पी नहीं लेता। बड़ा जल्दबाज इंसान पैदा किया गया है। अब रमजान में आमाल की इतनी कीमत बढ़ रही है लेकिन हमको जैसा रमजान के एक एक मिनट को एक एक लम्हे को वसूल करना चाहिए हम नहीं करते। इसी के मुकाबले में ऐसी ही कोई ऑफर अगर हमें दुनिया की मिल जाए, मिसाल के तौर पे आज हुकूमत ऐलान कर दे कि आज शाम 5 बजे तक लोहे की कीमत को बढ़ाकर सोने की कीमत के बराबर कर दिया गया है, जो भी लोहा लाएगा हमारे पास हम उसको सोने की कीमत अदा करेंगे। अब आप देखिए अगर ये ऐलान हो गया तो हम उस दिन अपना खाना पीना ऑफिस मुलाजमत ड्यूटी मुलाकातें दुनिया के सारे तकाजे छोड़ देंगे और अपने घर का लोहा जमा करना शुरू करेंगे, यहाँ तक कि दीवारों की कीलें तक हम नोच लेंगे और खींच लेंगे ताकि ज्यादा से ज्यादा मकदार में लोहा जमा करके हम हुकूमत के इदारे में जाएं और उसके बदले में सोने की कीमत लेकर आ जाएं। जाहिर है कि 5 किलो लोहा भी अगर हमने पूरे घर से जमा करके वहां बेचा और 5 किलो सोने का जो रेट है उसके मुताबिक हमें कीमत मिल गई तो हमारी नस्लों का बेड़ा पार हो जाएगा। तो दुनिया का ये फायदा अगर हमें मिले तो हम उसके लिए अपने सारे तकाजे आगे पीछे करने के लिए तैयार हैं। लेकिन दीन की इतनी बड़ी ऑफर हमें रमजान में मिल रही है,
हमें इसकी कोई कदर नहीं है, क्योंकि दुनिया का जो फायदा है वो नकद मिल रहा है, और दीन के एतबार से जो फायदा है अजर व सवाब में बेशुमार इजाफा किया गया है वो आखिरत में मिलेगा। हालांकि हमें यह सोचना चाहिए कि दुनिया के फायदे से हमारी जो जिंदगी बनेगी वो तो चंद दिन की जिंदगी है, अगले घंटे बल्कि अगले मिनट किसी को नहीं पता मैं इस दुनिया में जिंदा रहूंगा या नहीं। दुनिया के ए मुसाफिर मंजिल तेरी कब्र है, तय कर रहा है जो तू दो दिन का ये सफर है। और दीन के एतबार से जो फायदा होता है, अजर व सवाब के एतबार से जो इजाफा होता है, इससे हमारी आखिरत की जिंदगी बनती है, और आखिरत की जिंदगी वो हमेशा हमेश की जिंदगी है, खालिदीन फीहा अबदा। आखिरत की जिंदगी अपने अंदर कितनी वसात लिए हुए है, इसको इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने एक मिसाल के जरिए समझाया। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि जमीन और आसमान के दरमियान जितना ये खला है, जितनी ये खाली जगह है जमीन से लेके आसमान तक, इस पूरे खला को राई के दानों से भर दिया जाए। राई के दाने आप जानते हैं कितने छोटे छोटे से होते हैं, तो जमीन से लेके आसमान तक जो पूरा खला है, खाली जगह है, जब इसमें राई के दाने भर दिए जाएंगे तो राई के दानों की कितनी मकदार होगी इसका कोई तस्वीर नहीं कर सकता। अब एक चिड़िया आए और उसमें से एक दाना अपनी चोंच में दबाकर ले जाए, फिर 100 साल के बाद एक चिड़िया आए और एक दाना अपनी चोंच में दबाकर ले जाए, फिर 100 साल के बाद एक चिड़िया आए और एक दाना अपनी चोंच में दबाकर ले जाए। इस तरह हर 100 साल के बाद एक चिड़िया आती रहे और सिर्फ एक दाना अपनी चोंच में दबाकर ले जाती रहे, तो एक न एक दिन ये सारे दाने खत्म हो जाएंगे मगर आखिरत की जिंदगी खत्म नहीं होगी। अब आप अंदाजा लगाइए कि उस आखिरत के लिए हमें कितनी तैयारी करने की जरूरत है। आज हमें अल्लाह ताला ने सारी सहूलियात दे रखी है, हमें सुकून हासिल है, हम अपने आरामदेह घरों के अंदर हैं, हमें यहाँ 24 घंटा लाइट आ रही है, एयर कंडीशन लगे हुए हैं, सारी सहूलियात अल्लाह ताला ने हमें दे रखी है। हम इसकी कदर करें और ज्यादा से ज्यादा नेकियां इस माह मुबारक में करने की कोशिश करें। आज हमें एहसास नहीं है, ये जो मौका हमारे पास है ज्यादा से ज्यादा नेकियां अपने नामाए आमाल में जमा करने का, आज हमें इसकी कदर नहीं है। कल जब हमारी आंख बंद होगी तब हमें इसकी कदर होगी। हम तमन्ना करेंगे काश के जिंदगी में एक मर्तबा और सुभानअल्लाह कह दिया होता, जब वहां मैदान हशर कायम होगा और नफसी नफसी का आलम होगा, हजरत आदम अलैहि सलाम से लेके कियामत तक आने वाले आखिरी फर्दे बशर तक तमाम इंसान मैदान हशर में मौजूद होंगे। अगर इतने अरबों खरबों के मजमे में जिसकी तादाद का कोई अंदाजा भी नहीं है, अगर किसी को अपना बाप नजर आ जाए इतनी भीड़ के अंदर, या माँ या औलाद या भाई या बीवी, तो वो बजाय उसकी तरफ मुतवज्जे होने के उससे भागेगा कि कहीं ऐसा ना हो कि मेरा बाप मुझसे मेरे कोई एक नेकी मांग ले। सामने इतने मजमे के अंदर जहां आदम अलैहिस्सलाम से लेके कयामत तक आने वाली सारी इंसानियत है, वहां अगर बीवी पे नजर पड़ जाएगी तो बीवी का चेहरा देख के भागेगा, कहीं ये बीवी मुझसे एक नेकी ना मांग ले, एक मर्तबा सुभान अल्लाह कहने का सवाब मुझसे ना मांग ले।
कुरान में आता है, यौम यफिर्रुल मरु मिन अखीही व उम्मीही व अबीही व साहिबतीही व बनीही लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम यौम इज़िन शअनुन युग्नीह। कुरान ने इस मजमून को बयान किया कि उस दिन हर एक अपने बाप को, अपनी माँ को, अपने भाई को, अपनी औलाद को, अपनी बीवी को देखकर भागेगा। क्यों? कहीं ऐसा ना हो कि ये मुझसे कोई नेकी मांगे। आज हमारे पास अल्लाह ने सारे मौके दिए हैं ज्यादा से ज्यादा नेकियां करने के, ज्यादा से ज्यादा इबादत करने के, ज्यादा से ज्यादा तिलावत करने के, लेकिन हम लोग जो है बिल्कुल गफलत की नींद सो रहे हैं। जिस दिन हमारी आंख बंद होगी और अपने एक एक अमल का हमें हिसाब देना पड़ेगा, उस वक्त एक मर्तबा लफ्ज़ अल्लाह कहने की हमें कदर होगी। हम तमन्ना करेंगे काश कि हमने एक मर्तबा लफ्ज़ अल्लाह अपनी जिंदगी में और कह दिया हो। लिहाजा मेरे दोस्तों और भाइयों, ये माह मुबारक, ये सीजन है, ये मौसम है, लिहाजा हम इससे फायदा उठाएं। होना तो चाहिए कि पूरी जिंदगी 12 महीने हमारे सामने हमेशा आखिरत हो। हम इस दुनिया में दुनिया कमाने के लिए, दुनिया बनाने के लिए आए ही नहीं। अल्लाह ने तो हमें ये दुनिया दी है आखिरत की तैयारी के लिए, लिहाजा हम दुनिया को वही हैसियत और वही दर्जा दें जो देना चाहिए, और आखिरत जो हमारी मंजिल मकसूद है हमेशा हम उसको सामने रखकर जिंदगी गुजारें। मैंने आप हजरात के सामने बुखारी शरीफ की और मुस्लिम शरीफ की एक रिवायत पेश की है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जन्नत के अंदर एक दरवाजा है जिसका नाम है रैयान, बाबुर रैयान। रैयान कहते हैं एक आदमी बहुत प्यासा है, हलक खुश्क हो रही है, फिर उसको ठंडा और मीठा पानी मिल जाए और वो खूब अच्छी तरह पानी पी ले, छक जाए, खूब अच्छी तरह सैराब होके पानी पी ले, तो उसको रैयान कहते हैं। तो चूंकि रोजेदार अल्लाह ताला की रजा के लिए प्यास को बर्दाश्त करता है, तो उसके लिए बाबुर रैयान एक स्पेशल गेट बनाया जाता है कियामत के दिन। और इसी वजह से हमारे यहाँ जो पीने के पानी की कंपनियां हैं उनमें एक कंपनी का नाम है अर रैयान। ये रैयान जो वाटर है ये लफ्ज भी इसी से माफूज है, खूब अच्छी तरह सैराब होकर पीने वाला है। तो ये जो स्पेशल गेट बनाया गया है बाबुर रैयान, ये सिर्फ और सिर्फ रोजेदारों के लिए है। जैसे एयरपोर्ट होता है या कोई बड़ा फंक्शन होता है, तकरीब होती है, तो वहां एक बहुत किस्म के लोग आते हैं, लेकिन एक वीआईपी गेट बनाया जाता है स्पेशल, तो उसमें सिर्फ वीआईपीज उसके अंदर दाखिल होते हैं। तो इसी तरह ये एक खसूसी गेट है जो सिर्फ रोजेदारों के लिए, रोजेदारों के अलावा कोई और इसमें से इसमें दाखिल नहीं होगा, बल्कि वहां पुकारा जाएगा अइन साइमून, रोजेदार कहाँ है। फिर रोजेदार उस दरवाजे से जन्नत में दाखिल होंगे और जब रोजेदार उसमें दाखिल हो जाएंगे फिर उस गेट को बंद कर दिया जाएगा। अब जाहिर है कि रोजेदार से मुराद हर वो, रोजा तो सभी रखते हैं, लेकिन सही माना में रोजेदार वो है जो रोजा, रोजा नाम सिर्फ खाने पीने से रुकने का नहीं है, क्योंकि रोजे के आदाब हैं, मुस्तहबात हैं। जो रोजों के रोजे रोजा रखता है उसके आदाब के साथ खुसूसी एहतिमाम करता है वो रोजों का, तो उनको अल्लाह ताला के यहाँ रोजेदारों की फहरिस्त में शामिल किया जाता है, और क़यामत के दिन उनके लिए ये वीआईपी गेट तैयार किया जाता है जिसका नाम है बाबुर रैयान। इसी तरह एक रिवायत है जिसको इमाम नसाई ने और हाकिम ने नकल किया है। एक जलील कद्र सहाबी है हजरत अबू उमामा बाहिरी रदी अल्लाह ताला, उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, अय्युल अमली अफ़ल, कौन सा अमल सबसे ज्यादा फजीलत वाला है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अलैका बिस्सौम
فإنه لا عدل له کہ تم روزے کو لازم پکڑ لو یعنی اگر سب سے افضل عمل کی تمہیں تلاش ہے تو تم روزے کا اہتمام کرو کیوں فإنه لا عدل له کیونکہ روزے کی کوئی نظیر نہیں ہے اگر ہم عوامی زبان میں اس جملے کا ترجمہ کریں تو ہم کہیں فإنه لا عدل له کیونکہ روزے کی ٹکر کی کوئی اور عبادت نہیں ہے اور ایک اور روایت ہے جس کو امام بخاری نے بھی نقل کیا ہے اور امام مسلم نے بھی نقل کیا ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بنو آدم کے یعنی انسانوں کے تمام اعمال انہی کے لیے ہی سوائے روزے کے کہ روزہ میرے لیے ہے وَأَنَا أَجْزِي بِهِ اور روزے کا بدلہ روزے کا اجر و ثواب میں خود دوں گا. اب سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ نیکیاں اور عبادتیں تو ساری ہی اللہ کے لیے ہیں, پھر اللہ تعالیٰ نے یہ کیوں فرمایا کہ بنو آدم کے تمام اعمال اس کے لیے ہیں اور صرف روزے کے بارے میں کہا کہ روزہ میرے لیے ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ جملہ کسی ایک چیز کی خصوصیت کو بتانے کے لیے کہا جاتا ہے. جیسے ایک آدمی کی جو ہے پانچ چھ بیٹے ہیں مگر ان میں ایک بیٹا جو ہے بڑا ہونہار ہے, سعادت مند ہے, نیک ہے, خدمت گزار ہے, با اخلاق ہے. تو ایک دن باپ اپنے اس بیٹے کو سینے سے لگا کے کہتا ہے میرا تو بیٹا یہ ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دوسرے جو چاہ رہے ہیں وہ بیٹے نہیں ہیں, وہ بھی اسی کے بیٹے ہیں, لیکن مقصد یہ ہے کہ یہ خصوصی فضیلت والا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ روزے کو یہ خصوصی فضیلت کیوں دی جا رہی ہے؟ تو اس کی دو وجوہات محدثین کرام نے بیان فرمائے. ایک وجہ تو یہ ہے کہ دیکھیے ہر عمل فی نفسی ہی, نہ وہ بڑا ہوتا ہے اور نہ وہ چھوٹا ہوتا ہے. یقیناً اعمال کے اندر درجات ہیں لیکن بنیادی اعتبار سے ہر عمل کو چھوٹا بڑا بنانے والی جو چیز ہے وہ اخلاص ہے. جس عمل کے اندر جتنا اخلاص ہوگا وہ اتنا ہی بڑا ہے. اخلاص ہی عمل کے اندر وزن پیدا کرتا ہے, اور جس عمل کے اندر اخلاص نہیں ہوگا وہ عمل اتنا ہی ہلکا اور چھوٹا ہے. مثال کے طور پر ایک آدمی نے 100 قرآن ختم کیے, پورے 30 پارے قرآن کے 100 مرتبہ ختم کیے مگر لوگوں کو دکھانے کے لیے, ریاکاری کے لیے, اللہ کی رضا کے لیے نہیں, اخلاص سے نہیں. تو 100 مرتبہ قرآن پڑھنے کا یہ عمل اللہ کے نزدیک اس کی حیثیت ایک ٹھیکرے کی بھی نہیں. اور کسی نے 1 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھی اخلاص کے ساتھ صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے, تو دنیا و ما فیہا کو ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دو اور اس اخلاص کے ساتھ پڑھی جانے والی سورہ فاتحہ کو ترازو کے دوسرے پلڑے میں رکھ دو, خدا پاک کی قسم یہ پلڑا جھک جائے گا. تو کسی بھی عمل کے اندر بنیادی طور پر جو وزن پیدا ہوتا ہے وہ اخلاص سے ہوتا ہے, اور روزے کے اندر سب سے زیادہ اخلاص پایا جاتا ہے. اس میں ریاکاری کا امکان سب سے کم ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں, لوگوں کو نظر آ رہا ہے. ممکن ہے آپ کے دل میں یہ بات آئے لوگ مجھے نماز پڑھتا ہوا دیکھیں. آپ صدقہ کر رہے ہیں, آپ حج کر رہے ہیں,
तो सारी दुनिया को पता चल रहा है, तो मुमकिन है दिल में यह बात आए कि लोग मुझे हाजी कहें, रियाकारी दिल में पैदा हो जाए। लेकिन रोजा जो है वो नजर ही नहीं आता। दो आदमी बैठे हुए हैं, दोपहर एक बजे, उनमें से एक शख्स तो वो है जो आधा घंटा पहले खूब खाना वाना खा के बैठा है, और दूसरा वो है जो रोजे से है, रोजेदार है। देखने में दोनों बिल्कुल बराबर लग रहे हैं, कोई नहीं कह सकता इनमें से कौन रोजेदार है कौन रोजेदार नहीं, तो रोजा नजर नहीं आता। लिहाजा इसके अंदर रियाकारी का इम्कान सबसे कम है। एक वजह तो इस खसूसियत की यह बयान की गई, और दूसरी वजह यह बयान की गई कि रोजों की यह खसूसियत कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि सारे बनु आदम के सारे आमाल तो उनके लिए है मगर रोजा मेरे लिए है। वह आना अजी भी, और इसका बदला मैं खुद दूंगा। इस फजीलत की दूसरी वजह उलमा ने यह बयान फरमाई कि हर अमल का कितना अजर व सवाब होता है इसका एक जाब्ता हदीस में बयान किया गया है कि 10 गुना से लेकर 700 गुना तक अल्लाह ताला हर अमल का अजर और नेकी अता फरमाते हैं। 10 से स्टार्ट होता है और जितना उस अमल की क्वालिटी अच्छी होगी इतना ही उसका अजर व सवाब बढ़ता है 700 गुना तक। लेकिन रोजा जो है ये नाम है सब्र का, रोजा नाम है किसका? सब्र का। क्योंकि इसमें भूख लगती है आदमी सब्र करता है, प्यास लगती है आदमी सब्र करता है, तो रोजा नाम ही सब्र का है। और सब्र का कोई अज्र मुतायन नहीं है, सब्र पर अल्लाह रब्बुल इज्जत जो नेकियां देते हैं वो बेहिसाब है। कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं इन्नमा युवफ़स्साबिरूना अजरहुम बिगैर हिसाब, के सब्र करने वालों को अजर दिया जाता है बेहिसाब, उसकी कोई लिमिट नहीं है। और इसी तरह मुस्लिम शरीफ के अंदर एक रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी भी शख्स को अल्लाह ताला की तरफ से जो भी कोई तौफीक मिलती है, नेमत मिलती है, उनमें सबसे ज्यादा खैर वाली और सबसे ज्यादा वसअत वाली जो तौफीक है वो सब्र है। सब्र की तौफीक अल्लाह ताला अगर किसी को दे दे, इससे ज्यादा बड़ी नेमत और इससे ज्यादा वसअत वाली नेमत और कोई नहीं। और ये इसी तरह इस आयत इसी हदीस पाक के अंदर फरमाया वा आना अजजी बिही कि इसका बदला मैं खुद दूंगा, रोजे का बदला मैं खुद दूंगा। तो सवाल ये पैदा होता है क्या दीगर नेकियों का बदला अल्लाह ताला नहीं देते? क्योंकि जो आया हदीस में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि रोजे का बदला मैं खुद दूंगा, तो जवाब ये है कि सारी नेकियों का जो अज्र है वो अल्लाह ही देते हैं, लेकिन हर नेकी का हर इबादत का जो अज्र है सवाब है वो अज्र व सवाब का जो एक उमूमी निजाम है उसके तहत दिया जाएगा, लेकिन रोजे का जो अज्र व सवाब है वो उस उमूमी निजाम के तहत नहीं बल्कि खुद अल्लाह रब्बुल इज्जत अता फरमाएंगे। और इन दोनों में जमीन आसमान का फर्क है, मैं इसको मिसाल से समझाता हूं। किसी मुल्क में किसी शख्स ने कोई बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया जिसकी वजह से हुकूमत और आवाम सब उससे खुश हो गए, हुकूमत ने ऐलान किया कि इसको बहुत बड़ा इनाम दिया जाएगा, तो अब उस इनाम के देने का एक शक्ल तो यह है कि वो इनाम जिस शहर में वो आदमी रहता है और उस शहर का जो अपना महल्ला है, उस महल्ले का जो थाना है, उस थाने में वो इनाम आ जाए, और ये जो मकामी जिम्मेदार है थानेदार
ये थाने में बुलाकर एक एजाजी छोटी सी तकरीब मुनाकिद करके वो हुकूमत का इनाम उसके हवाले कर दे। एक तरीका तो ये है, ये भी इनाम मिल गया, उसके फोटो खींच जाएंगे, अखबारों में आ जाएगा। और एक तरीका इनाम मिलने का ये है कि बादशाह वक्त शाही महल में उसको बुलाए। वजीर आजम अगर है तो वजीर आजम हाउस में उसको बुलाए, सदर अगर है तो सदर हाउस में उसको बुलाए, और बादशाह या वजीर आजम या ये सदर खुद अपने हाथों से इनाम दे। तो दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। हालांकि वो इनाम जो वहां दिया गया है मकामी जिम्मेदारों के जरिए, वो भी बादशाह की तरफ से, और जो इनाम बादशाह शाही महल में बुला के खुद अपने हाथों से दे रहा है ये भी बादशाह की तरफ से है। लेकिन दोनों की अहमियत के अंदर जमीन आसमान का फर्क है। इसी तरह इस रिवायत में आगे आता है, फरमाया अस्सियाम जुन्ना, के रोजे जो हैं ये ढाल हैं, जहन्नम से बचने के लिए ढाल हैं। जिस तरह लड़ाई में और जंग के दौरान एक हाथ में तलवार होती है दूसरे हाथ में ढाल होती है, तो इस ढाल से वो दुश्मन के हमलों से अपने को बचाता है, दुश्मन के वार से अपने को बचाता है। तो इसी तरह ये जो रोजे हैं ये कयामत के दिन रोजेदार के लिए ढाल बन जाएंगे और उसको जहन्नम की आग से बचाएंगे। उसके बाद फरमाया वइदा काना यौमु सौमी अहदिकुम, के जब तुम में से किसी का रोजा हो, फला यरफुस, तो रोजे के आदाब में से ये है कि ला यानी बातें न करे, बेहुदा बातें न करे, बेहयाई की बातें न करे, वला यसखब, शोर व गुल न करे, तेज आवाज में बातें न करें। बहुत से घरों में देखा गया है कि शाम के वक्त में इफ्तार के करीब जब इफ्तार के इंतजामात किए जाते हैं तो घर का बड़ा कुछ रोजे की वजह से, कुछ अपने उम्र के तकाजे की वजह से, इंतजामी उमूर में जब थोड़ी बहुत कोताही या ताखिर होती है घर के अफराद से, तो वो चीखते हैं, चिल्लाते हैं, हाइपर हो जाते हैं। तो ये रोजे के आदाब के खिलाफ है, उस वक्त अपने को कंट्रोल करें और बहुत ही प्यार से, मोहब्बत से, इत्मीनान से बात करें, किसी से कोई कोताही हो जाए उसको दरगुजर करें। रोजे की हालत में चीखना, चिल्लाना, लायानी बातें करना, बेहुदा बातें करना, बेहयाई, ये सब रोजे के आदाब के खिलाफ है। फिर फरमाया अगर कोई आपको बुरा भला कहे, गालम गलूच करे या लड़ाई करे, तो आप उसका जवाब न दें, बल्कि उससे कह दे इन्नी मुरुन साइम, के भाई मैं तो रोजेदार हूं। और रोजेदार की ये शान नहीं है कि वो जबान से किसी से लड़े या किसी से हाथापाई करे, ये रोजेदार की शान है। यहाँ एक सवाल ये पैदा होता है कि ये जो कोई अगर लड़ रहा है, बहस कर रहा है, गालम गलूच कर रहा है या हाथापाई कर रहा है, तो ये जुमला जो कहना है ये उससे कहना है या अपने दिल में कहना है कि मैं रोजेदार हूं, ये सुन्नत है ये जुमला कहना। तो अल्लामा नवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि दोनों बातें सही हैं, उससे भी कह सकता है और अपने दिल में भी ये सोचकर कि मेरा रोजा है तो ये रोजे के आदाब के खिलाफ है कि मैं इनसे उलझूं, लिहाजा वो अपना रास्ता पकड़कर वहां से रवाना हो जाए। और फरमाया अल्लामा नवी रहमतुल्लाह अलैह ने अगर दोनों को जमा कर ले तो और भी अच्छी बात है, उससे भी ये बात कह दे कि मैं रोजेदार हूं और खुद भी अपने दिल में इसका तसव्वुर कर ले तो ये और अच्छी बात है। और फिर फरमाया कसम है उस ज़ात आली की जिसके कब्जे में मोहम्मद की जान है कि रोजेदार के मुंह की बू अल्लाह ताला के नजदीक मुश्क की बू से ज्यादा उम्दा है। रोजेदार के मुंह की बू का मतलब ये है कि पूरे दिन खाने और पीने से रुकने की वजह से जब मैदा खाली हो जाता है
तो मैदे के खाली होने की वजह से जो एक बू मुंह से आती है उस बू के बारे में फरमा रहे हैं कि ये अल्लाह ताला के नजदीक मुश्क की खुशबू से ज्यादा उम्दा है। और फिर फरमाया कि रोजेदार के लिए दो खुशियां हैं, एक खुशी तो रोजेदार को मिलती है नकद और एक खुशी है उधार। नकद खुशी तो जब गुरूब का वक्त होता है और उसके सामने इफ्तार अल्लाह ताला की नेमतें लगी हुई होती हैं तो इफ्तार के वक्त उसको फितरी तौर पर खुशी होती है और मजा आता है। और दूसरी खुशी कब होगी? जब कियामत के दिन अपने रब से मुलाकात होगी। तो जब तो उतने रोजे की वजह से जब उसको अपने रोजे की वजह से अजर व सवाब उसको मिलेगा तो दूसरी खुशी उस वक्त होगी। तो मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों, ये चंद बातें रमजान के मुतालिक मेरे जहन में थी जो मैंने आप हजरात के सामने अर्ज की। असल चीज जो है वो अमल है। अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए और इस रमजान को हम इस तरह गुजारें कि इसका एक एक लम्हा हम कीमती बनाएं। आजकल रमजान की कदरदानी में सबसे बड़ी जो रुकावट है वो ये हमारा मोबाइल है। हम सब ये नियत कर लें कि जरूरी इस्तेमाल के अलावा हम मोबाइल में कम अज कम रमजान हम अपना बिल्कुल वक्त जाया नहीं करेंगे, बल्कि जितना ज्यादा से ज्यादा हो सकेगा तिलावत करेंगे, इबादत करेंगे, नवाफिल पढ़ेंगे, दुआएं पढ़ेंगे और अपने बच्चों के साथ दीनी मुजाकरा करेंगे, उनके साथ दीनी बातें करेंगे, जिस नौ की भी हम नेकी करेंगे अल्लाह ताला उसका जो है अजर व सवाब हमें अता फरमाएंगे। अल्लाह पाक हम सबको कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। और